नमस्कार। आइए हम आप लोगों के लिए आए हैं रेस्पिराई सिरप। रेस्पिराई सिरप जैसे आपको पुरानी से पुरानी खांसी हो और खांसी जो बलगम वाली ज़्यादातर हो, बलगम जमा हो, सीने में जकड़न टाइप जमा हो, सांस लेने में प्रॉब्लम हो, बहुत दिन से आपको सीने में बलगम जमा हो, निकल नहीं पा रहा है, इस तरह इसको यूज करने से खांसी भी ठीक हो जाती है और बलगम भी बाहर निकल जाता है। इसमें देखिए क्या क्या मिला के बनाया गया है। अम्बेक्सॉल हाइड्रोक्लोराइड 15 ml, सल्बूटामॉल है, इक्विवेलेंट सल्बूटामॉल 1 mg, मोरफेन है 50 mg। और अब हम बात करते हैं इसकी प्राइस की, तो मार्केट में मिलता है 28 रुपये का। जी जी जी। इसको लेने के लिए सुबह शाम दोपहर 10-10 ml, बड़ों के लिए, बच्चों के लिए 5-5 ml 3 टाइम।